एक दफ़ा का जिक्र है कि दो दोस्त कौवा और तोता रहा करते थे। वो एक दिन खाने की तलाश में इधर उधर घूम रहे थे, लेकिन उन्हें खाना नहीं मिल रहा था। आखिरकार वो एक बाग में जा पहुंचे और वहां उन्हें खाना नजर आया। कौवा ने कहा कि शुक्र है कि मुझे खाना मिल गया। तोते ने कहा कि नहीं, ये मेरा खाना है। कौवे ने कहा कि नहीं, ये मेरा खाना है। दोनों एक दूसरे से लड़ने शुरू हो गए। अचानक से एक हेलो चिड़िया आई फ्रेंड्स, कैसे हो? और फिर इनका से हम दाना लेकर न्यू वहां से कंटेंट के साथ चली